हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर आ गया हूँ आपके साथ एक बड़ी सिंपल सी और इजी सी और बहुत ही जल्दी तैयार होने वाली एक रेसिपी लेकर। तो ये है तिल वाले आलू। तो फ्रेंड्स, ये तिल वाले आलू आप सब्जी की तरह भी खा सकते हैं, चाहे तो चाट की तरह भी खा सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हैं और इसकी प्रेपरेशन स्टार्ट करते हैं। और ये हमने इसके लिए सबसे पहले उबले हुए आलू लिए हैं, कुछ नमक लिया है, तिल लिए हैं और काली मिर्च। तो चलिए अब इसकी मेकिंग स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ तिल वाले आलू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। मैं इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल यूज़ करूँगा। आप चाहें तो देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन रिफाइंड ऑयल में बहुत अच्छे बनते हैं। तो फ्रेंड्स, ऑयल गर्म हो गया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हींग और ये जो हमने तिल लिए थे ये, और तिल को थोड़ा सा हम इस ऑयल में थोड़ा सा भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ तिल का कलर जो है वो चेंज होने लग गया है, थोड़ा सा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे आलू और इसको अच्छे से तिल के साथ मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बड़ी ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और खाने में बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी बनती है ये। कुछ लोग तो इसको एज अ फ्रूट चाट की तरह भी खा लेते हैं, आलू की चाट जिसे बोलते हैं। अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और इनको मिक्स कर देंगे और बस 1 से 2 मिनट इसको इसी में पकाएंगे ताकि जो हमारे आलू हैं वो अच्छे से थोड़े क्रंची से हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये देखिए 1 से 2 मिनट हो गए हैं, आलू हमारे तैयार हैं। तो अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे 1 से 2 मिनट ऐसे ही छोड़ेंगे। फिर इसमें एक इंग्रेडिएंट और मिलाना है, वो मैं आपको बताता हूँ क्या है। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमारी सब्ज़ी जो है आलू की वो थोड़ी सी ठंडी हो गई है। अब इसमें मैं थोड़ा सा लेमन जूस डाल रहा हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे आलू के साथ और थोड़ा सा हरे धनिया के साथ गार्निश कर देंगे। तो हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ बनकर तैयार है हमारे बेहतरीन से तिल वाले आलू। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है। तो मिलते हैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।